गाइस ये रेडी हो चुका है हमारा देखिए, हर्बल बीड़ी। ये आपको दिखने में वैसा ही लग रहा होगा जैसा ये लगना चाहिए, पर एक्चुअल में वो नहीं है। इसके अंदर वही तेज पत्ता और बाकी सारे मसाले जो है कूट के डाले गए हैं। और अब ये मैं दूंगा भैया मरीज को। इसको लीजिए। मम्मी पापा देख लीज पटक दिया, आपका क्या होगा जरा सोचो। दहेज बंद दहेज बंद कैसे हो सकता है? भैया चलो ये देखिए, चीज बताए क्या लौंग है, इलायची है, काली मिर्च है और ये तेज पत्ता है। वो कुछ बोल ही नहीं सकता। मम्मी पापा को भी पिलाइए। देखिए ये अब चल जाएगा। ये सुनो ये दो भाई हैं, मैं इकलौता हूँ। इनसे घर वाकिफ है, हमसे जग वाकिफ है। आओ। जलाइए भैया जलाइए। ना सही हुआ, खांसी जुकाम, पैसा वापस। अंदर लो। अंदर क्या गांड में नहीं है?